इसे कहते हैं कृष्ण कारण। ये क्या कृष्ण, तुम दियो की होली पर रंग लेकर आए हो? क्यों, नियम क्या है? कि दियो की होली पर रंग नहीं लगाते। ओह, वैसे मैंने नियमों का पालन कब किया है? मेरा तो जन्म ही हुआ है नियमों का उल्लंघन करने के लिए।